सुदन सीएनजी, ये वैगनर गाड़ी है। ये 2024 का, ये 76,000 किलोमीटर चल चुका है। ये चेक किया, इसमें पूरा ऑयल आया हुआ है। अभी आपको दिखाएंगे, ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं ऑयल आपको गिरा के दिखाएंगे। ये देखो, ये इतना ऑयल आया हुआ पूरा। ये अभी गाड़ी में हमने ऑयल पूरा निकाल दिया है और इसमें बार बार पेट्रोल पे आ जा रही थी। और अभी आपको मैं बताऊंगा ये गाड़ी का हमने काम किया है, कस्टमर का रिव्यू भी लेंगे और काम कैसा हुआ है कस्टमर भैया खुद बताएंगे। ये गाड़ी में पूरा ऑयल आया हुआ था, ये देखो पूरा चूर है भाई, ऑयल आया था ना, देख सकते हैं। अभी ऐसा ही हम लोग काम करते हैं। इसका टोटल बॉडी पूरा क्लीन कर दिया, अब ये साफ हो जाएगा, थोड़ा काला काला। और देख सकते हैं इस पे भी अभी थोड़ा मारना है क्योंकि ये भी जाम है, देख सकते हैं। वैगनर गाड़ी है। ये गाड़ी में पूरा ऑयल आया था, बराबर बराबर ना। अभी आपके सामने पूरा ऑयल निकाला। ये गाड़ी पेट्रोल पे आ जा रही थी बार बार। अभी इस गाड़ी का हम लोग काम कर रहे हैं, इसका हमने पूरा ऑयल निकाल दिया, नया फिल्टर निकाल दिया, नया फिल्टर डालेंगे, पूरा एक क्लीन कर दिया हमने क्योंकि इसमें पूरा ऑयल आया हुआ था। बराबर ना भाई। अब क्या बोलना चाहोगे, हमारे पास काम कैसा है? अच्छा है, काम अच्छा है। और ये ऑलरेडी हमारे पास पहली बार एक बार आ चुके हैं, अभी ये दोबारा हमारे पास वापिस आए हैं अपना दूसरा गाड़ी लेके। भाई आपको पहला गाड़ी में अच्छा आया रिस्पॉन्स? कोई आप एक नंबर है। हाँ जी, पहला भी गाड़ी अच्छा काम है। और जो आपने सोचा था आपको काम, में फिल्टर डाल दिया। अभी हम इसका फिल्टर फिट कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। ऐसा ही हम लोग काम करते हैं, कोई भी गाड़ी हो आप लेके आओ हमारे पास, आपको करके मिलेगा, जिससे कि कस्टमर को किधर भी दिक्कत ना आए। और हम लोग सारा काम करके देते हैं, सीएनजी के रिगार्डिंग, पेट्रोल के रिगार्डिंग हो वो भी सारा काम करा देते हैं। आगे हमारा पूरा वीडियो देखने के लिए अब जुड़े रहे हमारे साथ, थैंक यू। ये 2024 की वैगनर गाड़ी है। इस गाड़ी में क्या हो रहा था भाई, एक बार जरा अपने आप से बताओ। पेट्रोल से सीएनजी पे नहीं आता था, मतलब गैस फुल करते थे, गैस फुल करने पे पेट्रोल पे चले जाती थी गाड़ी, बराबर ना। बराबर। तो अभी हमने इस गाड़ी का काम किया, गाड़ी ओके हो गई। ओके, जो आपने सोचा था वो काम मिला। मिला। अभी आपने गाड़ी में 2 जगह गैस भराया, 2 जगह दिक्कत आया नहीं, जो प्रॉब्लम था पूरा सॉल्व हो गया। क्या बोलना चाहेंगे सर, हमारा काम कैसा? अच्छा काम है, एक नंबर। जो आप सोच के आए थे वैसे काम मिला हुआ। इस गाड़ी में ना हमने पीछे गैस का काम किया, दूसरा इसका टोटल बॉडी जाम था, बराबर। तीसरा इसका पूरा लाइन क्लीन किया। चौथी चीज इसका हमने एयर फिल्टर, अपना क्या बोलते हैं, सीएनजी फिल्टर डाला, बराबर। पूरा ऑयल भरा था उसमें, ऑयल। इस गाड़ी का ये सब काम करने के बाद ये गाड़ी अभी ओके हो गई है। गाड़ी अभी ये सर 2 बार खुद से, मेरे छोटे ब्रदर भी गए थे साथ में गैस भरने, आपने 2 जगह पे गैस फुल करवाया, कुछ दिक्कत नहीं आया। क्योंकि क्या होता था, एक बार प्रेशर भरते थे तो लॉक हो जाती थी, मगर हमने 2 बार प्रेशर भरवा, बराबर ना। आपको दिक्कत आया? नहीं। आपका गाड़ी चला कितना है? 78,000 इनका चल चुका है गाड़ी। अब ये गाड़ी में जरा भी दिक्कत नहीं है, जैसे पेट्रोल पे गाड़ी चलती है वैसे ही गैस पे चल रही है, बराबर। कुछ दिक्कत लगी आपको? लैग वगैरह कुछ भी? आप देख सकते हैं हमारा सुदन सीएनजी करके थाने घोड़बंदर रोड पे आनंद नगर डीमार्ट के इधर, आप देख सकते हैं हमारे पास ऐसा ही काम होता है। और कोई भी गाड़ी आप लेके आओ, आपको करके मिलेगा, सीएनजी के रिगार्डिंग हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, बराबर ना भाई। सारा काम होता है हमारे पास। आप मुझे लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और अपने छोटे भाई को सपोर्ट करें। थैंक यू।